दोस्तों, यदि आपके बच्चे को सर्दी है, उसकी नाक बंद हो रही है, बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, बच्चे को अच्छा नहीं लग रहा, सीने में से घर घर की आवाज आ रही है, तो उसके लिए सबसे अच्छा उपाय है कि आप सरसों के तेल को गर्म करके, वो गुनगुना सरसों के तेल बच्चे के यहाँ से लेकर पूरी छाती में और पीठ में अच्छे से अप्लाई करिए और उसके ऊपर हल्के हाथ से सिकाई कर दीजिए। या तो आप गर्म कपड़े से सिकाई कर सकते हैं, पानी की बोतल से कर सकते हैं, या यदि बच्चा छोटा है तो अपने हाथों को गर्म करके भी सिकाई कर सकते हैं। उससे आप देखेंगे कि छाती में जो जमा हुआ कफ होता है वो पिघल जाता है और बच्चे की नाक खुल जाती है, बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम जो आ रही है वो नहीं आती है और बच्चा काफी रिलैक्स फील करता है और अच्छे से नींद ले लेता है। जय